130 करोड़ धड़कनें इस वक्त भारत की युवा बल्लेबाज स्मृति शिंदे के साथ। जीत के लिए 5 रनों की जरूरत और सिर्फ एक गेंद बाकी। बॉलिंग करने आ रही है ऑस्ट्रेलिया की सीनियर गेंदबाज डायना वॉल। बेटी ने अपना सपना सौंप रहा हूं आपको। स्मृति को इंडिया खेलते देखना चाहता हूं सर। पापा मैं भी इंडिया के लिए कब जीतूंगी? भैया लड़की को ये सिखाओ, क्रिकेट नहीं। पैसा बर्बाद कर रहे हो शिंदे। शिंदे साहब, कोहली, सॉरी सॉरी सॉरी, मिताली। स्टेट के लिए खेल रहे थे ना, क्या मिला आपको? तू फिक्र मत करना बेटा, लोन लेकर भी खिलवाऊंगा तुझे। पानी। स्मृति, ये किट बैग ऊपर रख दे। अब इसकी कोई जरूरत नहीं। माँ, अरे मेरी आंखें गई है, सपने नहीं। स्मृति, स्मृति बेटा देखो, कल से प्रैक्टिस फिर से शुरू। हटाई से नहीं। क्या पहली बार बैट पकडी हो क्या? अरे काय बॅटीला काय भोकं पडली काय तुमच्या? फोकस फोकस। अरे नहीं यार, ऐसे करो कि देश का नाम ऊंचा। मैं बताता हूँ। बाबा। हाँ बाबा, आप भी ना। सर आप ही बताओ, अच्छा खेल रही थी ना। स्वीट साउंड ऑफ वुड। अच्छा आप चलिए चलिए। बाबा, वो आप नेट में क्या बोल रहे थे? वुड वुड क्या? हाँ बैठ दे अभी? हाँ, अरे अभी इसी वक्त दे म्हटलं की द्यायची। हाँ ओके, लिसन ओके। हुकला पापा, क्या कर रहे हो? अरे सांगतो तू बॉल तर दे। हाँ, अब आवाज सुन। हाँ, ये आवाज सुनी? बड़ा प्लेयर बनना है तो ये आवाज सुनने की आदत डाल। हमसे पाटणकर सर म्हणायचे, लिसन टू द स्वीट साउंड ऑफ वुड। शॉट, वेरी नाइस। स्मृति, क्या मिला आपको? लड़की को ये सिखाओ, क्रिकेट नहीं। पैसा बर्बाद कर रहे हो शिंदे। पापा मैं भी इंडिया के लिए कब जीतूंगी? लोन लेकर भी खिलवाऊंगा तुझे। स्मृति शिंदे ने गेंद को उठा दिया है। आ रहे हैं, गेंद हवा में और ये सिक्सर। स्मृति शिंदे ने हाथ रख दिया है। लेकिन आपको पहले कैसे पता चला? साउंड ऑफ वुड। तेरी आँखों ने बुना था जो सपना, बन गया है अब वो मेरी पहचान। मेरी उड़ान का
आसमां हूँ और क्या मैं साया तेरा। मैं क्या हूँ कुछ भी नहीं साया तेरा, साया तेरा, साया तेरा। क्योंकि अपनों के सपने होते हैं पैसों से बढ़कर।